ये है दुनिया का सबसे समझदार पक्षी, जो कि ये अपना घर बनाने में किसी इंजीनियर से कम नहीं है। तो आइए जानते हैं इस समझदार इंजीनियर पक्षी के बारे में। उससे पहले अगर आप एक लड़की हैं तो लाइक करें, और अगर आप एक लड़की हैं तो सब्सक्राइब करें। देखते हैं मेरी वीडियो को कौन ज्यादा देखता है। दरअसल इस पक्षी का नाम पेंडुलिन टीट बर्ड है, और यह चिड़िया अपने घोंसले को कुछ ऐसी जगह पर बनाती है जहाँ कोई जीव जंतु जा नहीं सकता, और अगर चला भी गया तो भी उसे कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि यह चिड़िया अपने घोंसले को कुछ ऐसे डिजाइन करती है, अगर इसके बड़े छेद में से कोई अंदर तक जाएगा तो वो बेवकूफ बन जाएगा। दरअसल यह चिड़िया इस छोटे छेद का इस्तेमाल आने जाने के लिए करती है, और बाहर निकलने के बाद इसको ठीक तरीके से बंद भी कर देती है।